Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Thank you so much for all the feedback you guys sent to me. Welcome to today's Talk Shock by Faiza Tasneem. Thank you for all the positivity that you and I are, you know, collaborating, and in this collaboration we are trying to spread. For this particular session, we are going to keep it bilingual. English mein bhi baat karenge, Urdu mein bhi. Today, I have a very special person with me on my show. I'm very thankful to her that she took out time. She's a very busy person, involved with so many ventures at this point in time. And since everybody has gone digital and virtual, webinars are happening every other day. So she's conducting and helping because this is what her field is. She's a content writer. She's a marketeer, a copyright marketeer. And she runs her solo marketing agency as well with the name of Solo Flow. And she's working as a community lead with a very important chapter in Pakistan known as Connected Women Pakistan Chapter. It's an international and sort of platform which trains ladies or young women, entrepreneurs, SMEs, or people who want to learn how to start a business, or who have ideas and they don't know how to materialize those ideas. So they provide help and support in different ways. So Sharoon and her team are doing wonderful job. What content writing is, what role it plays in Pakistan or can play in Pakistan, in particular in this pandemic that is happening and people are confined to their homes. How can it help? Is this, we are going to talk about a lot of things with Sharoon today because a lot of people who are young are going to watch it. Inshallah, Sharoon se hum puchenge ki ye jo skills hain, jinka naam content writing hai, copywriting hai, designer, graphic designing hai, is tarah ki jo skills hain, inka kisi bhi degree se taluk nahi hai. Ye har tarah ki field se taluk rakhti hai. Har tarah ke major ka bachcha, ek doctor bhi jo ban raha hai, wo bhi in skills ko सीख के इस्तेमाल कर सकता है अपनी. सो शाहरुख, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट टाइम. आई एम वेरी ग्लैड दैट यू आर हियर एंड इट इज गोइंग टू बी सच अ प्रोडक्टिव कॉन्वर्सेशन दैट आई एम गोइंग टू हैव विद यू. सो आई एम वेरी एक्साइटेड. थैंक यू सो मच. Welcome everyone. Thank you so much, Faiza, for such a lovely introduction, and thank you so much for having me on this show. This is one show that I've been following and I really appreciate your work. It's great. And thank you everyone for joining us. Before I answer your question, there are a few things I'd like to clarify. SoFlow is a partnership venture. Me and Osama Munch run it together. Connected Women Pakistan, that is President Tamina Chaudhry and Vice President Zia are the main faces, take care of it. And I am part of the core team. I'm the community lead. And we have other wonderful members, Marukade, Fariha, and Sana Sharat with us, and Kiran Sheikh. So I just thought, okay, you know, it's very important to give the right credit to the right. Absolutely, absolutely, absolutely. Thank you for doing that. Thank you so much. So Sharoon, before hum aapke current jo aap kaam kar rahe hain uski taraf jaye, let's get to know you a bit more. Aapka bachpan kaisa raha? Aapki college life, aapki university life kaisi rahi? Okay, so bachpan se I was a very mature person. As very like shararti thi but itni zyada nahi, zyada serious thi aur books padhne ka bahut shauk tha. Because from a very young age my mother instilled in me the habit of reading. I clearly remember, this is a memory I'm very fond of, and this is a memory jo soch ke mujhe hota hai ki yaar itna zulm ye tha ki, you know, my mother used to make me do all my homework when I was like 5 and a half by 4 p.m. और उन दिनों में बहुत लोड शेडिंग जाती थी. दिस इज आई एम टॉकिंग अबाउट 92 94 की बात है. यस, तो बहुत लोड शेडिंग होती थी. तो शाम में जब लाइट नहीं होती थी तो स्पेशल डान पढ़ के मुझे क्या पढ़ाया जा रहा है, एक्स्ट्रा बुक्स, नॉट द होमवर्क, नॉट द करिकुलम, बट एक्स्ट्रा स्टोरी बुक्स. एंड आई यूज्ड टू, आई हैड अ स्टडी टेबल फैन, आई यूज्ड टू रन अंडरनीथ इट एंड हाइड इट कि अम्मा जूनल और अम्मी यूज्ड टू कम विद अ कैंडल एंड यू नो मुझे ड्रैग करके निकाल रही हूँ कि ये पढ़ो, स्टोरी बुक पढ़ो. एंड देन शी मेड मी यू नो रिकॉर्ड दोस. तो उस वक्त तो यू नो एट टाइम्स आई यूज्ड टू फील कि व्हाई इज शी डूइंग दिस, डजंट शी लव मी. बट नाउ यू नो डेकेड्स फ्रॉम दैट टाइम आई रियलाइज कि
how beneficial that has proven for me. I mean, the love of reading soon developed into the love of writing, and it made me a very creative person. I had a very active imagination. Hey, you know, I have always been very good at learning new things. So that thing helped me a lot. So us tarah bachpan mera bada mazay ka tha. My mother was always very supportive in everything that we wanted to do. I was a very artsy, crafty person. And I used to love books. I used to love writing and drawing. Phir college jo tha, I did my O-levels from Beacon House. My entire schooling is from Beacon House. उसके बाद आई डिड माय एसएससी बिकॉज एक वो हब था वो जो उस टाइम पे काफी रेंटिव होता था डॉक्टर बनने का बट उस हब ने ये नहीं रियलाइज किया कि पैशन जो है वो राइटिंग और साइकोलॉजी की तरफ है सो आई डिड दैट आई डिड माय एसएससी बट देन आई डिड फिनिश टू मेडिकल एंड देन आई परस्यूड बीबीए बीबीए ऑनर्स मैंने लाहौर से किया एनसीबीएनई से एंड इट वेंट वेरी वेल कॉलेज लाइफ चार साल का पता भी नहीं चला कैसे चला यानी इट्स वेरी गुड And usse, during that time, I was looking for some job. And I realized that office job and, you know, like technical fields that involved a lot of Excel, yes, strategy, computer-based things are not my thing. So I need to do something that I can relate to, something that I feel passionate about. So a friend introduced me to a guy who was hiring content writers. And she said, ki, Sharon, since you enjoy writing and your English is, you know, like good enough, why don't you join with him? I said, great. And he liked my work and he gave me a lot of work. And for 1 month, I was just locked. You know, I just locked myself in the room and I was just working day and night on that. But in the end, that proved to be a big scam. Oh. And he didn't pay me a dime. Yes, he didn't pay me a dime. He disappeared. I, you know, chased him for a while and then I gave up because I was like, this is so hectic. Man, you know, up. नहीं देना उसने मुझे पैसे तो ना दे फाइन एंड ही प्रॉमिस्ड मी 10,000 एंड बट ही डिडंट पे सो आई वाज अ लिटिल डिसहार्टेंड एंड मैं बड़ी अपसेट हुई बट देन आई वाज लाइक इट्स ओके एंड आई स्टार्टेड लुकिंग फॉर होम बेस्ड कंटेंट राइटिंग जॉब एंड आई केम अक्रॉस अ जॉब एंड दे हायर्ड मी एंड इट वेंट ऑन वेल आई जॉइंड एज अ पार्ट टाइम राइटर एंड देन आई मूव्ड ऑन टू द फुल टाइम राइटर And then after working with them for about 2 years, then I made my own freelance clients and that's how I moved to freelance and earn. This is absolutely wonderful, especially your childhood story where your mother would, you know, give you extra books to read. I think this is, I think every other child who is watching us here, I think they could relate to it. और उनके टाइम में वाकई बुरा लगता है जब हम खुद बचपन में होते हैं ये सब बातें हमें बोल रहे हैं लेकिन आज हम बैठे हैं और हम ये शुक्र अदा कर रहे हैं उनका कि शुक्र है उन्होंने सबको जबरदस्ती की हमारे साथ और हमें इस ट्रैक पे डाला उनकी उस वक्त तो बुरा लग रहा था अब कितना फायदा हो रहा है हमें इन सभी चीजों का तो ये और एक और मेमोरी मुझे याद आती है कि हर संडे को हमारा बुक बाइंग डे होता था पिंडी में हम सब रहते थे और पिंडी में सदर बाजार में संडे को क्या होता था कि सारी शॉप्स क्लोज होती थी और सारे फुटपाथ पे और शॉप के फ्रंट पे बुक बाजार लगता था अच्छा तो वो बड़ा मशहूर था वहाँ पे ऐसे इट वाज वंडरफुल वहाँ पे डिफरेंट यू नो बच्चों की बुक्स बड़ों की बुक्स कुकिंग बुक्स और फिक्शन नॉवेल्स सो एवरी संडे वाज अ ट्रिप टू दैट संडे बाजार एंड वी वुड गो एंड बाय आवर फेवरेट बुक्स एंड वी वुड गिव अस अ लिटिल बजट और चारों बहन भाइयों ने अपनी अपनी पसंद की बुक उठा लेनी है एंड वी वुड मेक श्योर कि एक स्टोरी बुक या कोई अच्छी प्रोडक्टिव बुक जरूर हो अच्छा एंड देन वी वुड कम होम And you know, we would read it. And for Saturdays, for our because Saturdays and the weekends, Saturdays when we were up early, so Ammi ne hamare sath ek bade mazey ki game khelti thi. She would give us topics and we would speak on it. So I think the speaking ka flair tha aur reading ka wo ye Ammi ko bahut bada credit jata hai. You know, for instilling that in me from a very young age. Zabardast, I think it that if she must be very proud of you. तो आपका जो सफर है कंटेंट राइटिंग के साथ वो तो बचपन से स्टार्ट हो गया बचपन से डिफरेंट एक्सपीरियंसेस ने सर्कमस्टेंसेस ने आपको इस तरफ कर दिया माइल कर दिया तो शाहरुख ये बताइए कि जब आपने ये एक आपके साथ ये एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ जिससे जिनमें साहब ने आपसे कमिट किया काम भी करवाया लेकिन पैसे नहीं दिए उसके बाद आपने फिर भी इसी फील्ड को कंटिन्यू किया उसी कोई खास वजह थी
जी, इसकी दो खास वजह थी. पहली तो ये कि आई रियलाइज कि आई हैव दिस पैशन टू राइट, एंड यू नो आपको एक चीज समझ आने लग जाती है कि आपकी स्किल किस तरफ बन रही है. बिकॉज वो कहते हैं ना कि व्हेन यू पैशनेट अबाउट समथिंग यू डू नॉट गेट टायर्ड एंड यू जस्ट वांट टू वर्क ऑन इट एंड यू इवन गो द एक्स्ट्रा माइल एंड यू आर रेडी टू यू नो बैटल ऑल द ऑब्स्टिकल्स दैट कम योर वे. इफ आई रियलाइज के आई रियली एंजॉय राइटिंग, और मैंने एसईओ राइटिंग से स्टार्ट किया था. एसईओ राइटिंग बड़ी टेक्निकल और डिफिकल्ट हो जाती है इन द टर्म्स कि आपको कभी कभी वही चार पांच कीवर्ड्स पे यू नो 100-200 आर्टिकल्स लिखने पड़ते हैं. मैंने एक डिप्रेशन और एंग्जाइटी में के ऊपर पता नहीं कितने सौ आर्टिकल्स लिखे थे. एंड अ फ्यू फ्रेंड्स जॉइंड मी, बट उनको लगा कि नहीं हमसे नहीं ये होगा. बट आई केप डूइंग इट, आई केप ब्रिंगिंग इन वेरिएशन. इससे मुझे ये समझ आ गई कि आई एम पैशनेट अबाउट दिस, दिस इज समथिंग आई नीड टू डू एंड मेरी एक स्किल डेवलप. दूसरा आई रियलाइज कि यू नो और जो जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज मिल रही थी मुझे वो इस तरह की थी कि बहुत टाइम कंज्यूमिंग थी. And I was studying as well. And मैंने उस वक्त अपना शिवम्स स्टोर के नाम से एक ऑनलाइन क्लोथिंग स्टोर भी स्टार्ट किया था. That I later closed because then I got married and it very early in my marriage. So I was studying and I was running my clothing brand and I was I wanted to you know make some side money as well. So I felt कि नहीं this is the right thing to do. And then I felt कि you know ठीक है एक obstacle आया है but that doesn't mean कि हमेशा बुरे लोग ही. So I felt कि बेशक एक obstacle आ गया, but that doesn't mean कि मुझे बुरे लोग ही मिलेंगे. And you know one should not give up. And हालांकि मैंने एक और job थोड़ा सा की थी, छोड़ी थी, because I just did not feel connected to it. But writing, I think I realized that was my calling. This is lovely. Mother, you were passionate, and I think in the times that you started up to content writing and in sab ke certificates aa gaye, different universities online inki training de rahi hain, bahut sare bloggers aur unhone apni website bana li hai aur bachchon ko promote kiya ja raha hai. Jab aapne start kiya hoga, I'm sure is tarah ka trend zara kam hoga, especially in Pakistan, and you may not have found a lot of help from the environment in which you were working. Is that so? Ya aapko koi aur experience tha, aapka farak experience hai? नहीं, मेरा बिल्कुल जैसे आपने एक्सप्लेन किया वैसा ही एक्सपीरियंस था. उस वक्त इतनी ज़्यादा हेल्प और नहीं थी, यू नो प्रोग्राम्स और फैसिलिटेट ऑप्शंस नहीं थी जो आप फैसिलिटेट करें और इस चीज़ में काम करें. तो मैंने अपने एक्सपीरियंसों से बहुत लर्न किया. एंड देन यू नो द कंपनी आई वाज वर्किंग फॉर उन्होंने काफ़ी लाइक दे यूज्ड टू ट्रेन अस अ लॉट. एंड देन आई few clients that I made, in which there's one client that I'm still in touch with, and he doesn't let go of me and I do not let go of him, because we have a very good professional relationship. That person really trained me and he taught me a lot on how to you know improve my writing style, ye cheez kaise improve karo, ye shortcoming kaise dur karo. To mujhe is tarah se support kaafi mili. Zabardast, Charul. You're very lucky that you found support and you found mentors who actually shaped you, your skill, जो कि बड़ा कम होता है, वरना सब आपने तो learning by doing से सीखा सब ये. So this is a great achievement at your age. And I think when you were young, you tried a very absolutely different new field at that particular time. It was very risky and you went with it. And it is marvelous that you have, mashallah, thrived in it. And now you are opening up your own marketing agency. So from content writing to opening up this platform that you have co-founded with somebody. Yes. Yeah. So how did this transition come? It's a marketing agency, I guess? Yes, it's a marketing agency and additional marketing agency. And we provide a range of services. Content development is one of those. Working with Oxford Creative Hub, which was a UK-based company, and they had started their Pakistan chapter. And they were, I got connected to them through Facebook, and I was working for the founder's personal
and personal blog posts and books. I was writing them for him. And then he wanted someone like me on the team. So he asked me to join the team. And he was on a visit to Pakistan. And during that tour, we were, you know, we went to Islamabad and he spread the name. And we were also interviewing Pakistani entrepreneurs. So during one of those trips, I came across Osama Manj. He was at Dr. Khan and I was there. And he runs a few companies, Darzi Online and Kitab Khanner, two of those. And then we co-founded Soflo. And we clicked. And we met a few times and we decided that we want to do something in the field of marketing. And he was looking for someone like me and I was looking for someone like him. Because we're both passionate about our work and we don't give up and we're very hardworking. So together we thought to, you know, join hands and create something valuable that would help people like us, because, you know, there's not a lot of help available in this regard, in, like, good quality work in, like, good reasonable rates. This is something that small and medium scale businesses need a lot, because only if they can, you know, outsource help and delegate certain responsibilities to others that they can focus on expanding their own work. So then that is how we came across each other, and we together we developed the idea of the digital marketing agency and launched Soflo. This is a wonderful initiative because it is definitely going to help, you know, SMEs. Is that जो लोग बहुत ज़्यादा budget नहीं रखते, but they do need, you know, technical skills. क्योंकि ये सारे काम जो आपने website development, marketing, social media marketing, ये बहुत सारे लोग हैं जिनके लिए ये technical fields हैं, और बहुत सारे जो लोग हैं वो उनके लिए आसान नहीं है manage करना ये सब. तो I'm sure ये आपका platform जो है वो certainly SMEs और बाकी platforms को बहुत ज़बरदस्त support कर रहा होगा. तो शारून, आपके इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप यंगस्टर्स को ट्रेन भी करते हैं इन सब कामों के लिए, यानी अगर कोई बच्चे पढ़ रहे हैं और वो फ्रीलांस काम करना चाहे आपके साथ, आप उनके साथ कोलैबोरेशंस करते हैं या फ्यूचर में कोई प्लान है? We can definitely explore these ideas. We also give a workshop, हम डिजिटल मार्केटिंग और कंटेंट डेवलपमेंट पे बेसिक वर्कशॉप भी दी थी, व्हिच वाज लास्ट ईयर इन जुलाई. यस. So we plan to hold more of these workshops, and we also plan to hold more paid and free sessions both. And we are interested in different collaborative opportunities. And jahan aapne entrepreneurship ki baat ki, I'd like to mention Learning Lab, which is an attribute organization. I'm a part of that as well. That is specifically for kids. It's an entrepreneurship program that works on, you know, developing kids. Lovely. Towards the entrepreneurship platform and building more kid entrepreneurs. Masha. So they're doing some great work on that, and now I've joined them as well. So is tarah kafi cheezon ke sath main involved, because I believe ke from a very young age we need to start working on developing the right mindset. Absolutely. That is how, you know, you can secure your future, and not just secure your future, pursue something meaningful and something that you're truly passionate about and something that you're good at. Bahut zabardast aapne baat ki hai Sharun, ke छोटी एज से बच्चों में थोड़ी सी ये सेंस डेवलप करने में कोई हार्म नहीं है. स्पेशली अब पेंडेमिक ने तो हम सबको रियलाइज करा दिया है कि जो पुराने जमाने के हमारे सीखने और सोचने के स्टाइल थे वो अब शायद काम ही ना आए आगे. जैसे हम बड़े हुए हैं इस तरह से जिन सोच के साथ कि एक डिग्री करो, एक अच्छी सी जॉब कर लो, ये वाली सोच अब मेरे ख्याल में पेंडेमिक की वजह से खत्म हो जाएगी. और जिन जो आपने ये जिक्र किया, ये लाइफ स्किल्स में मेरे हिसाब से कैटेगराइज होती हैं. जैसे हमने अभी पहले भी जिक्र किया, इनका किसी डिग्री से ताल्लुक नहीं है. एक नया वर्ड आपको सुनने में मिल रहा है, इसको साइड हसल बोलते हैं. तो आप आप ये जैसे आप जिक्र कर रही हैं कि अगर बच्चे इस तरह से सीखें और ये साथ साथ अपने पैशन को परस्यू करते हैं, तो एक बड़ी यंग एज से वो एक अपना साइड हसल बड़ा सक्सेसफुल डिवेलप कर सकते हैं. और अब तो माशाल्लाह पिछले 5 से 7 सालों में पाकिस्तान में वेंचर कैपिटलिस्ट जो है उनका बड़ा रुझान बढ़ा है. तो आपका भी ये एक्सपीरियंस रहा होगा, तो कैसा एक्सपीरियंस है आपके ख्याल में पाकिस्तान के बच्चों के डिफरेंट जो आइडियाज हैं वो पिच किए जाते हैं डिफरेंट फोरम्स पे, उनको फंडिंग की ऑफर आती है, बड़े सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जो ये करने की कोशिश कर रहे हैं, आपका कैसा एक्सपीरियंस है अभी इस चीज के साथ? आई थिंक ये हो रहा है और बहुत अच्छे तरीके से हो रहा है, एंड आई एम वेरी हैप्पी. एक चीज मैं थोड़ा सा यहाँ पे बताना चाहूंगी, हमने किनेक्टमेंट के साथ जनवरी में एक किड एंटरप्रेन्योरशिप विंटर बूट कैंप किया था, एंड दैट वेंट वेरी वेल. जिसमें हमने 3 डेज बच्चों को ट्रेनिंग दी ऑन हाउ टू डेवलप द बिजनेस आइडियाज, उसको कैसे मॉडल डेवलप करें, पिच कैसे करें.
और हमें बहुत अच्छी फीडबैक मिली थी। अक्सर जो इस तरह के और भी बहुत सारे जबरदस्त इनिशिएटिव चल रहे हैं, लेकिन कुछ जो लोग हैं वो अक्सर ये क्रिटिसिज्म देते हैं कि बच्चों को आप घुमाने की तरफ लगा रहे हैं, छोटी एज में बच्चों को यू नो खेलने कूदने पर रहने दें। इसका मैं जवाब ये देती हूँ कि एक तो टू ईच इज ओन, दूसरी ये बात है कि कोई ये नहीं कह रहा बच्चे को कि आप जाओ और खुदा न खास्ता मजदूरी करो या घर कमा के लाओ, लेकिन हाँ हम ये जरूर कह रहे हैं कि बच्चे का माइंड सेट डेवलप किया जाए, उसको ये समझाया जाए कि उसके पास क्या स्किल है, क्या टैलेंट्स है अच्छे। बिकॉज आप देखिए अक्सर 28, 29, 30 साल की उम्र में लोग होते हैं अपनी जॉब से तंग होते हैं और वो उस वक्त सोच रहे होते हैं कि हम कुछ बिजनेस करें या हम करना क्या चाहते हैं, उनको समझ नहीं आ रही होती है, वो डिप्रेशन और इन प्रॉब्लम्स का शिकार होते हैं, या बच्चों को जो है कॉलेज के वक्त पेरेंट्स पुश करके किसी ऐसी फील्ड में डाल देते हैं जिसके लिए वो रजामंद नहीं होते। बिल्कुल सही कहा। अगर हम एक अच्छी यंग एज से बच्चे को ये इसमें खुद हेल्प आउट करेंगे कि वो करना क्या चाहता है, उसका किस तरफ स्किल है, उसका किस तरफ टैलेंट है, उसके हिडन पोटेंशियल्स क्या है, उनको उभारेंगे तो यू नो ये हम आगे उसी को फैसिलिटेट करें। बिकॉज नो एडमिंग जो अंडरस्टैंडिंग अवेयर प्रोग्रेसिव पेरेंट्स होते हैं वो ये बिल्कुल भी नहीं कहते कि कमा के ला, बट ये जरूर अंडरस्टैंड करते हैं कि ये उन्हीं की जिम्मेदारी यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी टू हेल्प देयर चाइल्ड ग्रो एंड टू बिकम कॉन्फिडेंट इन हिज और हर ओन स्किल एंड पोटेंशियल। तो ये अवेयरनेस आई थिंक ये अवेयरनेस अभी भी क्रिएट होना जरूरी है। तो बाकी जो इनिशिएटिव चल रहे हैं वो बहुत अच्छे हैं, बट आई फील कि बच्चों के कॉन्फिडेंस के ऊपर काम करना चाहिए, बच्चों को कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के ऊपर। एंड यू नो लाइक इस तरह के तो जरूर हो रहे हैं इनिशिएटिव जिनमें यू नो उनके आइडियाज को दिया जा रहा है और उनको फंड्स दिए जा रहे हैं, लेकिन उनको ये नहीं सिखाया जा रहा था कि पिचिंग कैसे करनी, बिजनेस मॉडल कैसे डेवलप करना। तो इस तरह के भी इनिशिएटिव जिस तरह हम लर्निंग लैब में कर रहे हैं, जिस तरह और अभी और भी कुछ बहुत अच्छे ऑर्गेनाइजेशन कर रही हैं, लेकिन तो आई थिंक इन चीजों को के ऊपर फोकस करना चाहिए कि पिच बच्चे ने कर लिया, उसको कैपिटल मिल गया, लेकिन आप उसने कैपिटल सही तरीके से यूज कैसे करें, इस तरह की वर्कशॉप दी जाए। बिल्कुल, बहुत जबरदस्त, इन चीजों पर और काम होना चाहिए। आपने बड़ी अच्छी बात की है कि फाइनेंसेस को मैनेज करने का बिजनेस करने या ना करने से कोई ताल्लुक नहीं है। ये एक वो स्किल है जो हमें बच्चों में इंस्टिल करनी चाहिए। स्पेशली इस टाइम ने हमें सबको सिखा दिया कि हमारी फाइनेंशियल मैनेजमेंट की सेंस का डेवलप होना बड़ा एसेंशियल है। और यंग बच्चे जो हैं स्पेशली माशाल्लाह वो तमाम घरों से जिनके घरों में माशाल्लाह वसाइल की कमी नहीं है, पीपल हु हैव नॉट अ लॉट ऑफ थिंग्स to you know they can use and they don't have to be frugal about it, it's easy for them to say, but there are a lot of bracket of people jo jinke liye finance ko manage karne ki skill ka aana bada zaruri hai. So aapne bahut acha point raise kiya aur ye bahut acha initiative hai aap logon ka. Now that you have mentioned connected women, so I would ask you the question, a very obvious question, aapka connected women ke sath Pakistan ke chapter ke sath safar kaise start hua? How did you meet them? Right. So it was 2 years back जब Connected Women का पहला था meetup और उस वक्त उन्होंने collaborate किया था और social enterprise for a cause, और for a cause जो है वो reading circles वगैरह करती है, सदस्य अंतरिश की है, तो उनकी reading circles में मैं जाती थी and to them I came across Connected Women और मैंने इसका पहला meetup attend किया, मुझे बहुत अच्छा लगा कि यू नो देयर इज सम ऑर्गेनाइजेशन जो कि वो काम कर रही है विमेन एंटरप्रेन्योर्स प्रोफेशनल्स को ग्रूम करने पे, डेवलप करने पे, उनको ग्रोथ में फैसिलिटेट करने पे, और उनको ये सिखाया जा रहा है कि टेक्नोलॉजी को कैसे यूज करें, जो टेक्नोलॉजिकल टूल्स हैं आपके पास, जो ऑनलाइन मीडिया आपके पास अवेलेबल है, उसको कैसे यूज किया जाए टूवर्ड्स योर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी एंड देन आई यू नो स्टार्टेड अटेंडिंग देयर सेशंस। उस वक्त तो ये पेंडेमिक वाली सिचुएशन अलहमदुल्ला नहीं थी तब, तो प्रॉपर हमारे मीटअप होते थे और मैं एज एन मेंबर एज एन अटेंडी जाती थी एंड देन यू नो मैंने काफी ज्वाइन किए एंड लास्ट ईयर मीना चौधरी हूँ माई लविंग भी कॉल थे मीना आपा शी आस्क्ड मी कि शर्मा वुड यू लाइक टू बी पार्ट ऑफ द कोर टीम बिकॉज़ वी लुकिंग फॉर समवन जो बहुत पैशनेट है इस काम के बारे में, और मैंने तो मैं बहुत ही पैशन थी और उससे पहले जो first anniversary she was invited me as a speaker as well to share my journey. Mashallah. She said, would you like to be part of our core team? And I said, wonderful, I would be like, you know,
very honored and humbled to have this opportunity. And so it was like in the volunteer capacity. I mean, we are all working in the volunteer capacity. Achha, nice. Yes. So I joined their team, and they, you know, we started working on the social media and our engagement lekhana. And us point tab tak humne phir bade initiatives ke humne Ramzan mein we did a virtual shopping spree. This way, because we realized that pandemic is small businesses or women owned businesses kitne affect ho rahe. So we gave them a chance to, you know, sell online. Aur bahut acha response hai women entrepreneurs ka hamare paas. Businesses say clothing businesses say makeup artists say so we had a variety of women entrepreneurs. And isi tarah hum different sessions business clinic humne kiya Ramzan mein to educate them ki aap social media ko kaise use karo. And isme we brought live many successful women entrepreneurs jinhone apne experiences se unko educate kiya. And now we have recently started the Connected Women Pakistan Entrepreneurship Challenge. Okay. Which is for women entrepreneurs jinhone apna business idea develop kar liya but starting stage mein ya wo struggling phase mein ho rahe to unke liye start ke this is going to be a wonderful initiative challenge to start ho chuka hai 3 August ko ye end hoga aur iske different rounds hain and every round we're going to pull the participants and participants are going to learn how to develop their business model, how to pitch their idea, how to develop a good pitch. Aur international mentors hum engage kiye hain humne sabne saath hamare paas bade zabardast platform of judges panelists of judges honge aur wo sab jo hai isme participants ko groom aur develop karenge and you know a winner is going to get the seed money of 50,000 rupees which wow. I think is a good enough amount. Obviously it's you know wo wali baat hoti hai ki aap jitna gud dalo utna meetha hota hai. मकसद यही है की जो अपॉर्चुनिटी औरतों को नहीं मिल पा रही अब तो काफी काम हो रहा है काम इस फील्ड में लेकिन स्टिल देयर इज अ लॉन्ग वे टू गो अभी भी एक औरत को जब कुछ करना पड़ता है तो उसको हांडी भी चूल्हे पे चढ़ानी पड़ती है बच्चे को भी चलाना पड़ता है घर पोछा झाड़ू भी लगाने पड़ते हैं फिर घर के बड़ों बूढ़ों को भी देखना पड़ता है और फिर वो किसी अगर यू नो लाइक उस तरह का माहौल नहीं है कि इतना इंकरेजिंग तो उसको इजाजत लेकर अपने काम के लिए टाइम निकालना पड़ता है जबकि मर्दों के लिए थोड़ा सा डिफरेंट सिनेरियो है उनको बस कहना पड़ता है नाश्ता दे दो कपड़े दे दो मैं इसको जनरलाइज नहीं करी है काफी अब तो बहुत सपोर्टिव आदमी भी है और बहुत अंडरस्टैंडिंग माशाल्लाह भी है बट स्टिल हमारी सोसाइटी का ये एनवायरनमेंट एग्जैक्टली बहुत बड़ी फैमिलीज के नंबर पे है ये बहुत नंबर है हमारा ये है काम कि हम वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्रोफेशनल्स को नई अपॉर्चुनिटीज और नई चांसेस दें इसीलिए जो हमारे जजेस का और मेंटर्स का जो पैनल है उसमें भी हमारा फोकस है कि वुमेन एंटरप्रेन्योर्स वुमेन बिजनेसेस बिजनेस वुमेन को लेकर आए क्योंकि उनको भी ये अपॉर्चुनिटीज काम मिलती है ये बहुत जबरदस्त इनिशिएटिव है आई थिंक इससे शाहरुख ना बहुत से लोग जो ये फ्री प्लेटफॉर्म एक तो अवेयरनेस के ये सब फ्री है ये भी अब आहिस्ता आहिस्ता जरा थोड़ा अप्रिसिएशन में जा रहा है तो वरना पहले लोगों को ये लगता था ये सब पेड होगा उसके लिए पैसे निकालने पड़े सबमिट कराने पड़ते हैं तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म आई थिंक मोस्ट ऑफ योर प्लेटफॉर्म इज ऑल्सो डूइंग अ लॉट ऑफ ट्रेनिंग्स फॉर फ्री सो दिस इज अ ग्रेट थिंग एंड देन यू आर ब्रिंगिंग इन इंटरनेशनल मेंटर्स it is absolute you know greater on their part magnanimous on their part that they are willing to give their time and energy to train people like us from a very different culture very different background very different skill set so it's an amazing initiative that your chapter Connected Women Pakistan your team and your people have thought about so what is the response so far it's great ek cheez main to clarify kar dun ki to join the challenge you have to pay a very small nominal fee but that is like yes to join the challenge you have to pay it's a very small fee it's actually nothing compared to the training you would be getting and the prizes you would be getting because you'll have in kind another cash prizes for the other winners as well
So the response has been great. We're getting applications day and night, and the entire team is working on that. But still, I think ki aur you know, aur women entrepreneurs tak baat jaani chahiye. Aapko nahi pata ki aap ye dekh rahe hain aur aap ye opportunity cha rahe hain kisi tarah ki, aur maybe you could be the winner. इसीलिए हम इस पर बहुत ज्यादा बात कर रहे हैं आजकल, ताकि उन लोगों तक पहुंचे जिनको वो अपॉर्चुनिटीज तक रसाई हासिल नहीं होती. बिल्कुल. यहाँ पे आई वुड लाइक टू मेंशन, आई हैव सीन के मेरा पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से बड़ी सारी फ्री ट्रेनिंग्स होती हैं, और बहुत सारे जो, और आजकल जूम पे ही कर रहे हैं वो, उसके ऊपर कई हेल्प डेस्क उन्होंने लगाए हैं, और वो सारे के सारे SME बेस्ड होते हैं. तो दीज आर वंडरफुल रिसोर्सेज अवेलेबल इन द एनवायरमेंट राइट नाउ इन पाकिस्तान टू हेल्प पीपल लर्न न्यू थिंग्स एंड सी इफ दे आर फॉर देम, मेंट फॉर देम. And if they can improve upon something, yes. So this is a wonderful journey that Pakistan and people, a lot of companies, a lot of ventures have started. So, आपके लिए मुझे एक question received हुआ है Facebook पे. तानिया असलम पूछ रही हैं आपसे कि how to select a content writer for any freelance project? Any tips? मेरे ख्याल में पूछना चाह रही हूँ कि कैसे select करें हम कि हमारे प्रोजेक्ट के लिए फ्रीलांस किस किस्म की स्किल्स और ट्रेनिंग्स वाला हो, शायद वो ये क्वेश्चन पूछना चाह रही है. ठीक है, मैं इसको दो तीन तरीके से आंसर कर सकती हूँ. अगर तो आप ये देख रहे हैं कि आपने कुछ लिखवाना है और आपको एक राइटर, फ्रीलांस राइटर चाहिए, तो फिर आप देखेंगे आपका प्रोजेक्ट किस टाइप का है. ठीक है, इज इट अ ब्लॉग पोस्ट, दैट यू नीड टू हायर समवन जिसने ब्लॉग की हो, या जिसने ब्लॉगिंग ना भी की हो तो ब्लॉग पोस्ट लिखी हो, और जिसको एक लेट बैक इंटरैक्टिव स्टाइल में लिखना आता हो, आप उससे उसके पोर्टफोलियो मांगे, आप उससे उसके सैंपल्स मांगे. इफ यू लुकिंग फॉर, आप अपनी वेबसाइट के लिए लिखते हैं, देन यू नीड टू गो फॉर अ कॉपी राइटर. अ कॉपी राइटर इज समवन जो कि आपकी जितनी सेल्स कॉपी होती है, वेबसाइट कॉपी होती है, जो आपका मार्केटिंग मटीरियल जाता है, जो आपके ब्रोशर्स और पैम्फलेट्स और फ्लायर्स पे जाता है, उस सब में स्पेशलाइज करते हैं. एक्सपर्टीज लाइज इन दैट एरिया. सो देन यू नीड टू आस्क फॉर दो स्पेसिफिक सैंपल्स. एंड इफ यू नीड समवन कि जो सोशल मीडिया को आपके हैंडल करे, देन यू नीड समवन कि हु कैन डिलीवर द मैसेज इन प्योर वर्ड. क्योंकि सोशल मीडिया पे पीपल डू नॉट रीड लॉन्ग पैराग्राफ्स, एंड यू नो दे डू नॉट गो इनटू डिटेल्ड राइटिंग. दे नीड समथिंग क्रिस्प, कैची, क्लीन. So you need to ask for the right samples from that person, and आप उससे experience check करें. And if you want someone कि जो आपके e-books लिखे, then obviously you need someone कि जिसने उस field में काम किया. जैसे मैंने, because I've worked in all these fields, so and almost all subjects except finance and accounting, because I do not like that. But मैं लिख उस पे भी लेती हूँ. So I can deal in a variety of subjects. But कुछ लोग होते हैं जो specialize करते हैं. तो आप इस तरह से देखिए. हाउ एवर, अगर आप खुद एक फ्रीलांस लाइव राइटर है, मैं इसको दूसरे आस्पेक्ट से भी कर देती हूँ, इनकेस आपका ये मतलब हो, एंड आपको खुद कोई गिग चाहिए, एंड यू आर लुकिंग फॉर सम प्रोजेक्ट्स, देन यू लुक फॉर प्रोजेक्ट्स दैट यू थिंक यू माइट बी गुड एट, या जिसमें आपको लिखना अच्छा लगता है, या दैट यू कैन राइट इजिली ऑन, या जिसमें आपका एक्सपीरियंस रहा है. जिस तरह मैंने आप ओवर द पास्ट ऑलमोस्ट फोर एंड हाफ ईयर्स आई हैव रिटन ओवर 2000 ई-बुक्स. सो मुझे ई-बुक्स पे लाइक काफी कमांड है, एंड आई एंजॉय दैट. इफ यू गिव मी द सेम टॉपिक, मैं उसको 2000 वर्ड में भी लिख दूंगी, और मैं उसको 20,000 वर्ड में भी लिख दूंगी. सो दैट इज अ स्किल दैट आई हैव डेवलप्ड ओवर टाइम. देन यू नीड टू सी कि आपकी स्किल किस एरिया में जाती है. जिस तरह आई एम नॉट वेरी एक्साइटेड अबाउट बिटकॉइन और you know, like financial related topics, but you might have a flair for that. So you need to see ke aap kis mein acche ho, and then you need to pick on projects accordingly. And if you're hiring a freelancer or content writer, then you need to see ke aapka nature of work kya skills and expertise demand karta hai. Bilkul, it makes a lot of sense. Thank you, ye badi achhi tip di aapne ke aapka jo business hai, आपको ये देखना पड़ेगा कि आपके बिजनेस की रिक्वायरमेंट क्या है, और उसके हिसाब से किसी और का प्रोफाइल मैच होता है या नहीं. उनको हायर करने से पहले उनके राइटिंग सैंपल्स देखना बहुत जरूरी है. यहाँ पे आप जब बात कर रही थी, मेरे जहन में क्वेश्चन आया, शायद आप बेहतर हमें बहुत बल्कि बेहतर बता सकती. एक कंटेंट राइटर के लिए ओरिजिनल होना कितना जरूरी है, क्योंकि कट कॉपी पेस्ट करके जो मटेरियल हम बनाते हैं, प्लेजरिज्म तो एक और भी सीरियस चीज़ है जो आ जाती है, लेकिन चूंकि आपकी वेबसाइट के ऊपर वो मटेरियल चला जाता है, और गूगल में आप बेहतर गाइड कर सकती हैं, एल्गोरिथम्स लगे होते हैं,
जो पिक कर लेते हैं, क्योंकि कंटेंट राइटर का तो काम ही कीवर्ड सर्च को इम्प्रूव करना है, इफ आई एम करेक्ट. ये एसईओ वाला जो सर्च इंजन ऑपरेशन वाला आता है उसमें ऐसे. आपके हिसाब से एक कंटेंट राइटर को जब हम सिलेक्ट कर रहे हैं अपने किसी काम के लिए या अपने किसी प्रोजेक्ट, उसका ऑथेंटिक होना कितना जरूरी है? I said this is such an important thing to discuss, and I'm so glad you brought this up. I think this is the topmost thing that one should look for in a content writer. That person needs to be very genuine, very authentic. And when we say genuine and authentic, we're not saying ki aap ideas na lo ya information search na. Obviously, aajkal to Google is everybody's best friend, and everybody relies on like. चोट लगी है तो क्या दवा लगानी है, तो मैं आज क्या खाऊं और क्या बनाऊं, वी आर ऑल रिलाइंग ऑन गूगल. सो यू नो लाइक आप ऑब्वियसली आप इंफॉर्मेशन सर्च करो, आप कंटेंट निकालो, बट नॉट कॉपी एंड पेस्ट, नॉट लाइक बिकॉज एक तो सबसे बड़ी बात आई थिंक कुछ हमारी कोर वैल्यूज खुद की इंसान की होनी चाहिए, ठीक है, एथिक्स को अंडरस्टैंड करना चाहिए. और अगर आप ये समझे कि आपको आई थिंक ऑनेस्टी और सिंसेरिटी और ऑथेंटिसिटी आप अपने यू नो लाइक कोर वैल्यूज बना लें, क्योंकि वो फिर आप चाहे जो भी काम करें उसमें आपकी ओरिजिनलिटी सामने आएगी. एंड आप किसी भी अकम्प्लिश्ड बंदे को उठा लें और उसके यू नो उससे पूछें तो ऑलवेज से दैट बी योर सेल्फ, बी योर जेन्युइन सेल्फ, ठीक है ना, बिकॉज देन यू वुड डेवलप एंड ओन योर ओन पर्सनैलिटी. तो जिस तरह हम बात करते हैं कि आपके मेंटर्स होते हैं और आप उनके एडवाइस फॉलो करते हैं, बट यू मेक योर ओन मार्क. इसी तरह इन राइटिंग यू कैन टेक आइडियाज एंड नॉलेज एंड इंफॉर्मेशन, बट यू नीड टू चेंज इट इन योर ओन वर्ड्स. देयर आर थेसॉरस अवेलेबल, देयर आर लॉट्स ऑफ वोकैबुलरी टूल्स अवेलेबल, आप उनको यूज करें. आप यू नो लाइक दो तीन जगहों से कॉन्सेप्ट पढ़े, उसको समझें, एंड देन ट्राई टू राइट इट इन योर ओन वर्ड्स विद योर ओन पर्सनैलिटी, यू नो reflecting in that. If obviously wo cheez aapko allowed hai, because bahut sare jo hote hain website owners ya jo bhi aapko jisne hire kiya hai wo ye bhi chahte hai ki uski personality reflect kar wo aapko ek tone bata de. True. So aap obviously you have to follow that tone. Lekin if you're writing for yourself, for your own website, for your own page, then make sure aapki apni personality chal rahi hai usme. True. So originality is top most thing that everyone should look for in a content writer. Or after keywords ki baat thi, so Google is so sharp ki you know like aap teen char phrases kuch words aise hote hain jo aapke agar similar ho rahe ho to wo ignore karta hai, because wo common language mein bhi log bolte hain. But agar more than four words aapke same hai kahin pe, to wo foreign aapka plagiarism mein aa jata hai. Aur you know jo followers hote hain, spiders hote hain, वो फिर आपकी वेबसाइट को ऑथेंटिक नहीं समझते, आपके पेज को ऑथेंटिक, आपके ब्लॉग को नहीं समझते. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप ओरिजिनल लिखें, अपने वर्ड्स में लिखें. एंड यहाँ मैं उन कंटेंट राइटर्स के लिए एक इंपॉर्टेंट टिप देना चाहती हूँ कि कीवर्ड्स तो जरूर यूज करें जो आपका अपना क्लाइंट बताता है, लेकिन कीवर्ड स्टफिंग ना करें. कीवर्ड स्टफिंग ये होती है कि आपने हर जगह, जिस तरह अगर मुझे एंग्जाइटी का कीवर्ड मिला है तो मैं शुरू से लेके एंड तक हर दूसरी लाइन में एंग्जाइटी को साथ ही जा रही हूँ, जहाँ पे वो आ नहीं रही. True. It doesn't fit in. So do not stuff in keywords. इसमें भी Google is very smart. वो उस वेबसाइट को ऑथेंटिक और हेल्पफुल नहीं समझता, बिकॉज उसका कोर पर्पज ये है कि अपने रीडर्स को और विजिटर्स को वैल्यू दें, तो वो आपकी वेबसाइट को वैल्यूएबल नहीं समझे. तो मेक श्योर कि आप अपने राइटर्स को ये जरूर कहें कि कीवर्ड्स तो यूज करें, पर उनको इंटेलिजेंटली प्लेस करें, उनको क्लेवरली प्लेस करें, एंड डू नॉट स्टफ देम इन द आर्टिकल. वेरी वेल सेड शारोन, आई थिंक इससे बेहतर सम अप हम नहीं कर सकते थे. मुझे आप बात कर रही थी, ज़हन में आया कि बहुत सारा रिवाज पाकिस्तान में ये कि प्लेजराइज कर लें, तो आपके लिए क्वेश्चन और भी आया है तानिया की तरफ से कि आर देयर सॉफ्टवेयर्स दैट कैन चेक प्लेजरिज्म? ओह यस, देयर आर लॉट्स ऑफ फ्री सॉरी लिखा हुआ यस यस फ्री सॉफ्ट यस यस फ्री फ्री बहुत सारे हैं. आप गूगल पे लिखिए प्लेजरिज्म चेकर ऑनलाइन, आपके पास स्टार्ट में तीन चार फ्री आ जाएंगे. आप फिर उसके साथ फ्री के ऑप्शन डाल लें तो आपके पास और ऑप्शंस खुल जाएंगे. देयर लॉट्स ऑफ एंड यू जस्ट नीड टू राइट दिस थ्री फोर वर्ड्स, प्लेजरिज्म चेकर ऑनलाइन और प्लेजरिज्म चेकर और फ्री प्लेजरिज्म चेकर, ये मैंने आपको कीवर्ड्स में बता दिए, ये आप डालेंगे. और कुछ में ये होता है कि वो आपको दो तीन दफा फ्री अलाउ करता है और उसके बाद कहते हैं पेड करो, लेकिन अगर आप वो वेबसाइट फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं तो वो फिर से आपको अलाउ कर देता है. तो
बहुत सारे ये हैं, प्लेजरिज्म चेक करना बहुत जरूरी है, एंड इन केस आता है तो यू नो उसको क्लेवरली अपने आप वर्ड्स में चेंज कर लें, आप उस बात को कहने के बहुत सारे अंदाज हैं. इसके लिए आई वुड एडवाइस कि पढ़ा जरूर करें और ब्लॉगर्स को और राइटर्स को, क्योंकि इससे आपको समझ आएगी कि एक ही एस्पेक्ट के 100 डिफरेंट एंगल्स हो सकते हैं, 100 डिफरेंट पर्सपेक्टिव हो सकते हैं. ट्रू. और जितना डिफरेंट आप पर्सपेक्टिव लेके आएंगे उतनी ओरिजिनलिटी कॉन्टेंट में. बहुत जबरदस्त आपने पॉइंट बताया शाहरुन, ये बहुत जरूरी कॉन्वर्सेशन थी जो आप यंग ब्लॉगर्स और कंटेंट राइटर्स जो पेड जॉब्स की तरफ या पेड गिग्स की तरफ जाना चाहते हैं उनके लिए बड़ा अच्छा टिप आप दे रहे हैं कि बी जेन्युइन, रिसर्च जरूर करें, दूसरों के आइडिया से इंस्पिरेशन जरूर लें, बट ब्रिंग दैट आइडिया इन टू समथिंग दैट इज एब्सोल्युटली न्यू और गिव इट अ न्यू शेप. Look at it from a different angle that other person has not explored in order to become authentic. So, आपने भी plagiarism का भी जिक्र किया, तो थोड़ा सा हमें जरा अगर guide करें जो young बच्चे हैं उनके लिए कि जो content writing में आ जाते हैं, कुछ plagiarism allowed होता है और कुछ फीसद तक मतलब कुछ percentage of plagiarism is allowed content writing में, तो और कुछ उसके कुछ percentage से ऊपर जब जाता है तो वो फुली प्रॉपर प्लेजराइज्ड कंटेंट में चला जाता है. इसके ऊपर थोड़ा सा कमेंट करें कि ये लोगों को कैसे समझ आएगा कि कितनी परसेंटेज जो है. अब जैसे मेरे जैसा बंदा अगर किसी कंटेंट राइटर को हायर करता है तो वो मुझे एक चीज बना के देता है, मैं अपने एंड पे कैसे सिक्योर करूँ इस चीज को कि इसने कितने परसेंट ये लेजिट काम दिया है मुझे और ये अगर अपलोड हो गया मेरी वेबसाइट पे तो कोई मसला नहीं होगा. इसमें डिफरेंट चीजें हैं, डिफरेंट राइटिंग रिटन मीडियम के लिए डिफरेंट अमाउंट ऑफ प्लेजरिज्म डिफरेंट के लिए वो अलाउड है. इस तरह आप पब्लिकेशंस की एसिस्टेंट वर्क की बात करते हैं तो आई थिंक उसमें 15% है अलाउड. इसी तरह और ब्लॉग्स में इसमें डिफरेंट उसकी जो है ना परसेंटेज है, तो एक तो यू नीड टू सर्च फॉर दैट कि आपको कितना परसेंट अलाउड है. मेरा कामों से ज्यादा है तालुक वो क्लाइंट्स जो है इन पे वो खुद ही चेक कर लेते हैं एंड एट टाइम्स वो खुद भी अपनी सोशल पर्सनालिटी डालने के लिए चेंज करते हैं वर्ड्स टू दे डू दैट सिम्पल. सो एक तो यू नीड टू चेक कि कितना फॉर इंस्टेंस हाउ मच प्लेजरिज्म इज अलाउड टू ब्लॉग पोस्ट या इस तरह करके आप चेक करें. एंड देन देयर सॉफ्टवेयर जिस तरह फॉर पब्लिकेशंस एंड थीसिस वर्क टर्निटिन इज द बेस्ट सॉफ्टवेयर. And that is issued to professors and universities. Oh, licensed to that. Yes, exactly, licensed to that. You can get licensed softwares as well, which are specifically for content writers and those who run content writing agencies. So you can purchase those and then, you know, you can check plagiarism in that. 5-10% is fine. Mostly it's okay. Because it's a little bit more. But if it goes more than that, तो इट्स बेस्ट कि आप जो है अपने राइटर को कहें कि वो इसको चेंज करें और अपने वर्ड्स में करें. एंड देन अगर वो कॉन्स्टेंटली जिस तरह आई रिमेम्बर आई वाज वंस हायरिंग अ टीम और आई हैड बिल्ट अ टीम ऑफ राइटर्स एंड उसमें देयर वाज अ गर्ल, शी वाज वेरी नाइस, शी वाज इनटू मेडिकल उस वक्त एंड शी जस्ट वांटेड यू नो जैसे आपने कहा साइड हसल उसको करनी थी. सो शी स्टार्टेड वर्किंग विद मी बट उसको ना समझ नहीं आ रही थी. शी यूज्ड टू कॉपी द कोड्स, कॉपी एवरीथिंग एंड उसे समझाने के बावजूद उसको समझ नहीं आ रही थी कि ये चीज गलत हो चुकी है. बिकॉज वो शायद इसी तरह से अपने जिसको आप कहते हैं रोट लर्निंग करके पेपर्स में इसी तरह से लिख के आती थी. सो वो फिर यू नो सारा बर्डन एंड पे फेल ऑन मी बिकॉज आई हैड चेंज दैट ऑल द वर्क दैट शी हैड डन एंड आई हैड टू रीराइट. तो ये चीज होती है कि यू नो यू नीड टू अंडरस्टैंड कि ये चीज हमने नहीं करनी. ये आप अपनी अकेले कोर वैल्यूज में डाल लें कि हमने ऑनेस्टी से काम करना और हमने कॉपी नहीं करना. बिल्कुल सही कह रहे हैं आप. ये आपने बड़ा अच्छा पॉइंट निकाला क्योंकि बिकॉज इट इज बिकमिंग अ फैड नाउ टू बिकम अ कंटेंट राइटर. एवरीबॉडी हु कैन स्पीक इन इंग्लिश एंड दे हैव डन सम कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ यू नो studies in English and they have gotten A's in certain subjects, they think they can become wonderful content writers and they can become wonderful bloggers. But ye thoda sa technical hai, isme aap apne liye kar sakte hain lekin aap mere khayal mein kisi ke liye professional kaam nahi kar sakte. Aap apni blog page ya apni content to develop kar sakte lekin agar aapne kisi ke sath professionally attach hona hai to kuch skills aapko apni hone karni padengi
और एज अ साइड हसल जैसे हम जिक्र कर रहे हैं कि बहुत ज़्यादा इस पेंडेमिक ने लोगों के अंदर ये चीज़ इंस्टिल कर दी है कि दे नीड टू हैव अ साइड हसल, अल्लाह ना करे उनकी जॉब चली जाए तो कुछ तो स्किल उनके हाथ में हो जिससे वो अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। तो ये लाइफ स्किल्स में जो हम जा रहे हैं और इसकी तरफ हमारी बड़ी फोकस बढ़ रही है, तो इसके लिए आप क्या एडवाइस करेंगी? आप क्योंकि बहुत सारी प्लेटफॉर्म्स ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो कोई ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं नोटवर्दी जिनका आप नाम ले सकें जहाँ से कॉन्टेंट राइटिंग की अच्छी सर्टिफिकेट्स हो रही हों और ये यंग बच्चे हैं उनको ज्वाइन करके उनसे सीख सकें? Honestly, इसमें I would say कि मेरी इतना आइडिया नहीं है कि अभी कौन कौन काम कर रहा है इस पे, बट ये है कि हफ्सा नसीम का मैं नाम लूंगी, शी इज ऑन फेसबुक एज वेल, शी आल्सो रन्स डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी एंड शी इज गिविंग कंटेंट राइटिंग ट्रेनिंग एज वेल। मैं खुद भी कंटेंट राइटिंग ट्रेनिंग्स देती हूँ, अगेन माय पर्सनल कैपेसिटी, माय वेबसाइट इज अंडर कंस्ट्रक्शन। So, and there was one, the writing lounge, I'm getting the proper name, it's in Gulbarg in Lahore, wo bhi achhi trainings, and they're all paid वैसे, तो वो देते हैं। तो इस तरह के काफी सारे और platforms भी हैं। Since मैंने पहले इस पे actively नहीं काम किया trainings देने पे, because I was always involved in a lot of things, तो मुझे organizations के ऐसे नाम नहीं पता। But what I can do is that I can search on that and I can share it with you, that you know, absolutely, you can share it around. Aap dijiyega, when I will upload the YouTube link, I will upload those links as well, so that you know people can have an access to it, and they, before they actually pursue it as a career or a side hustle, they can actually go up and look at those links and see if it is for them, meant for them or not. They can develop their skill or not. They I think Coursera also, Coursera and websites like that, they probably would have some Coursera and Udemy. Maybe Facebook for businesses, they have a platform, probably they also run. But yes, of course, if you can give us some links, जो हम अपलोड कर दें वेबसाइट पे जहाँ पे सब लोग जाके देख सकें कि हम किस तरह से इसको परस्यू कर सकते हैं, एटलीस्ट हम सब में से अब इतनी स्मार्टनेस होनी चाहिए कि हमें कॉन्टेंट राइटर अगर हायर करना पड़े तो हमें ये पता हो कि हम अपनी जो वर्ड्स फॉर मनी है वो हमारी जस्टिफाई हो रही है या नहीं हो रही। तो अब वो जो एक कॉन्सेप्ट चल पड़ा है बिजनेस की दुनिया में, ROI यानी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, और एक ROE भी है इसके साथ, रिटर्न ऑन एक्सपेक्टेशन, वो जो एक है इसका नेक्सस बन सके, तो बिल्कुल ये चीजें चल रही है। तो शाहरुख, आपने भी बड़ी प्रैक्टिकल बातें की हैं, क्योंकि आपका अपना फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस इस फील्ड में बहुत ज्यादा है और आपने वेरियस वेंचर्स के साथ काम किया है और जो इससे रिलेटेड है। आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तान में, अभी जब मैं थोड़ा देर पहले रिसर्च कर रही थी तो मैंने रियलाइज किया कि पाकिस्तान में जो फ्रीलांसिंग का काम है उसमें पाकिस्तान दुनिया में फोर्थ नंबर पे है। एज ऑफ 2017 ऑक्सफोर्ड इंडेक्स कोई है, इंटरनेट इंडेक्स, उन्होंने पाकिस्तान में और काफी सारा रेवेन्यू प्रोड्यूस हो रहा है इस फ्रीलांसिंग में, तो वी आर स्टैंडिंग एट फोर्थ नंबर और हमारे से पहले यूके, यूएसए और ब्राजील का नंबर है। तो ये बड़ी कमेंडेबल बात है कि ये इतने ज्यादा यंग बच्चे अपनी स्टडीज के साथ, अपने पार्ट टाइम जॉब्स के साथ ये भी साथ साथ स्किल्स ले रहे हैं। तो आपका एक्सपीरियंस यंग बच्चों के साथ काम करने का कैसा है, अपने जितने डिफरेंट वेंचर्स में आपने अभी तक पार्ट लिया, यंग बच्चे जिनके साथ आप इंटरेक्ट करती हैं, जो आपके साथ आप या उनके साथ मिंगल करती हैं डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस में, व्हाट एनर्जी डू यू सी इन देम? आई सी अमेजिंग एनर्जी, आई सी अ लॉट ऑफ एक्साइटमेंट, आई सी अ लॉट ऑफ पैशन, एंड आई सी अ लॉट ऑफ क्रिएटिविटी इन देम। दे कम अप विद सच ब्रिलियंट आइडियाज जो कि हम शायद अभी यू नो लाइक मोमेंट पे पहुंचे भी नहीं होते, एंड दे कम अप विद थोड़ी कम हो रही है इसको थोड़ा की अब आ रही है आपका आवाज। थैंक यू। So I see amazing energy, a lot of passion, great creativity, and a lot of enthusiasm in young minds and young kids. And unme abhi very imaginative, it's very innovative. And hum log abhi you know us point pe bhi pahunch rahe hote hain, wo idea develop karke bhi ready ho gaye. So ye ek cheez maine bahut dekhi hai ki because ek to hame ye samajhna, understand karna chahiye ki ab jo generation aa rahi hai wo Gen Z hai. एंड जेन जी, हर जनरेशन की अपने ट्रेड्स होते हैं। जो अब की जनरेशन आ रही है, एक तो वो टेक्नोलॉजिकली बहुत इक्विप्ड है और टेक्नोलॉजिकली बहुत स्मार्ट है, तो उनको बिकॉज़ वो क्विकली यू नो दे कैन क्विकली सर्च दिस एंड दैट, हम बात कर रहे होते हैं, वो सर्च करके भी खत्म कर लिया होता है उन्होंने काम, एंड देयर आईडिया इज वेरी इन्फ्लुएंसिंग, तो वो एक तो इस चीज के ऊपर बहुत एक्साइटेड होते हैं।
एंड दे वेरी एफिशिएंट एंड वेरी फास्ट. हाउएवर जो एक चीज मैं उनको ये कहना चाहूंगी कि जो बड़ों से सीखने का स्टेमिना है ना, दे नीड टू वर्क अ लिटिल ऑन दैट. ये चीज मुझे मेरे मैं समझती हूँ कि मेरी लाइफ में अब तक इफ दैट्स ओके आई कैन मेंशन माय मेंटर्स हियर राइट. I was going to ask you that if you would like to name some mentors who have helped you become such a wonderful person, an accomplished, not only an accomplished professional, but as a well-rounded, well-grounded human being. I think उसमें आपने आप मदर का तो आपने जिक्र किया कि उनका बड़ा रोल था आपको पॉजिटिविटी की तरफ इंड्यूस कराने में बचपन से. लेकिन there must be other people in your life who have helped you shape into a wonderful person that you are right now. So please take this opportunity to name them and appreciate them. You are so kind, Faiza. I am truly humbled. I think सबसे पहले जो अल्लाह ताला का बना जितना भी शुक्र गुजार वो कम है, जितना शुक्र अदा करे वो कम है. Because उसकी जात के अलावा तो किसी पे आप rely कर ही नहीं सकते. 100%. So एक तो मेरा complete faith है उसके ऊपर, and he is the one, अल्लाह ताला is the one thing. हर मुश्किल से मुझे निकालता आया है और मुझे यू नो हिम्मत देता है अल्हम्दुलिल्लाह. एंड देन माय मदर ऑफ कोर्स गजाला वाले, आई एम इंडेबटेड टू हर फॉर लाइफ. और जो प्रोफेशनल उसमें मैं कहूंगी कि एक सादिया सरमद, जिनके साथ मैं सुनो कहानी मेरी जबानी में भी एज अ स्टोरी टेलर आई एम इन्वॉल्व विद हर. हम उर्दू में स्टोरी सुनाते हैं और बच्चों के लिए मोहब्बत उजागर करने पर काम करते हैं. उनके साथ मेरी स्पिरिचुअल डेवलपमेंट बहुत अच्छी है. शी इज समवन जो कि ऑनेस्टी और वैल्यूज पर बहुत बात करती है और उन्होंने मुझे इस तरफ बड़ा ग्रूम किया. एंड देन प्रोफेशनली एंड आल्सो लाइक पर्सनालिटी वाइज तहमीना चौधरी, आई मीन मैं उनको जितना भी थैंक यू कहूँ, वो कॉन्स्टेंटली यू नो पुशिंग मी एंड कीपिंग मी ऑन माई टोज एंड टेलिंग मी दैट आई कैन डू दिस एंड यू कैन शुरू यू कैन डू दैट, अब तुम कैसे करो. And मुझे constant groom कर रही हूँ. I can never thank her enough. She is such a wonderful person. And not just for me. मैंने ये देखा है कि वो हर बंदे को facilitate करने की कोशिश करती है. देखती है किसी में spark है या कोई कुछ करना चाहता है, फौरन से सोचती है अच्छा मैं इसको कैसे help out कर सकती. And then she goes out of the way to help that person. MashaAllah. And then two of my mamus, Nadeem Malik and Shahid Zubel, I would really you know like to appreciate them. कि वो भी मुझे बहुत ज्यादा गाइड कर रहे होते हैं बिकॉज दे रन देयर बिजनेस इन कनाडा. एंड वो मुझे बहुत ज्यादा इस पे कॉन्स्टेंटली गाइड कर रहे होते हैं कि इस तरह काम कर लो या यू नो ये अपॉर्चुनिटी एक्सरसाइज करो. एंड देन माय खाला रुबीना जाहिद, शी इज इन जर्मनी, शी इज समवन की जो मुझे बहुत स्पिरिचुअली गाइड करती है. एंड लोग होते हैं अक्सर जो आपको कहते हैं समय सामने बहुत सारे लोग होते हैं फिर हम इतना काम करती हूँ थक ही जाती बस कर दो ये ना करो. एंड शी समवन जो हमेशा कहती है कि बेटा तुम इतना अच्छा काम कर रही हो यू नो लाइक बहुत अच्छी बात है, मैंने ये सुना मैं इतना खुश हुई एंड और मेहनत करो. वो कभी ये नहीं कहेंगी कि काम कम कर दो, वो आपको हमेशा पॉजिटिवली यू नो गाइड करेंगे. तो उससे आपको ये नहीं लगता कि ओ मैं तो काम कर रही हूँ मैं तो थक गई हूँ या मेरे ऊपर क्या परेशानी आ रही है, बट यू फील इनविगरेटेड एंड यू फील मोटिवेटेड. सो आई फील दैट आई नीड टू टेक दीस नेम्स. एंड देन माय सिस्टर्स एंड माय ब्रदर हु ऑलवेज सपोर्टेड मी. एंड आई थिंक जो मेरी एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है मेरा बेटा फातिह, ही इज द वन जिसकी वजह से यू नो मैं हिम्मत नहीं हारती एंड आई एम ऑलवेज ऑप्टिमिस्टिक. तो ये चीज मेरे अंदर दो तीन सालों में बहुत आई कि अपने बड़ों से सीखती हूँ. जैसा शादी आपका एक चीज़ बहुत कहती होती है कि जो आपके उस्ताद हैं आपकी जिंदगी में आपका कोई उस्ताद होना बहुत जरूरी है. अपने उस्तादों के इर्द गिर्द रहो और उनसे सीखो, अपनी जूनियर स्किल्स को पॉलिश करो. और जब अच्छी तरह पॉलिश कर लो आप तो तब आप मैदान में यू नो कदम रखो अपने. सो जैसा हम बात करते हैं कि यू नीड टू टेक द प्लंज बट you also need to you know prepare yourself to take that plunge. So ye cheez main zarur jo bhi youngsters hain ko kehna chahungi that I see lot of creativity and enthusiasm in them, but I would also advise them ki you thoda sa patience develop kare, kyunki mere mein bhi kuch aisa pehle nahi tha. Ye pichle 2-3 saalon mein I developed that in me ki apne badon ko sunne ka exactly aur unke unse seekhne ka jo hai na tahammul ko paida kare ki wo jo koi bada keh raha hai wo experience se guzar ke aaya hai. एंड हम क्यों कहते हैं कि अपने आप को मेंटोर से सलाम करें, बिकॉज मेंटोर उस गर्म पानी से उस हॉट वाटर से गुजर के आए होते हैं जिसमें आपने भी कदम रखना है. एंड वो जो आपको ऑब्वियसली हर कोई अपनी मिस्टेक्स खुद करेगा, अपनी एक्सपीरियंसेस से खुद सीखेगा.
उठेगा एंड इसी तरह वो निखरता है एंड जो है वो गुंजन सोना बनता है. लेकिन अगर आप अपने मेंटर्स की बात सुन लेंगे तो बहुत सारी गलतियां जो वो कर चुके हैं वो आप करने से बच जाएंगे एंड आपका टाइम आपकी एनर्जी से होगी आपकी इन्वेस्टमेंट से. तो ये हौसला अपने अंदर जरूर पैदा करें कि बड़ा उस्ताद आपको समझा रहा है तो उसको जरूर सुने और उसको गौर जरूर करें. अगर आपने फौरन अमल नहीं भी करना तो गौर जरूर करें. आपने बड़ी जबरदस्त बात की है शारून और मैं भी आपकी इस बात को बिल्कुल एंडोर्स करती हूँ. वी हैव अ टैलेंट डायनामाइट राइट नाउ इन पाकिस्तान. एब्सोल्यूट टैलेंट, वंडरफुल आइडियाज, एनर्जी भी बहुत जबरदस्त. जो एक चीज कहीं कहीं किसी किसी बच्चे में, नॉट ऑल ऑफ देम, किसी किसी बच्चे में नजर आती है वो ये है कि उनकी जो पेशेंस है टू लर्न एंड ग्रो वो थोड़ा सा, आपने बिल्कुल सही मेंशन किया, उसमें डिप है. वो किसी तरह से वो है उनके अंदर ये एलिमेंट कि वो बड़ों की बात को उतना नहीं लेते जितना हमारे टाइम में लोग लेते थे. और मुझे आप ही की इस बात से रूमी की एक बात याद आ गई, मौलाना जलालुद्दीन रूमी, उन्होंने इसी बात को इसी तरह से समझ किया था कि व्हेन द लाइट रिटर्न्स टू इट्स सोर्स इट टेक्स नथिंग ऑफ व्हाट इट हैज इल्यूमिनेटेड. कि यानी हम सबको वो वाली लाइट बनना है जो सेल्फलेसली सबको लिट कर जाती है, लेकिन वो किसी से एक्सपेक्ट नहीं कर रही होती कि अब मैंने तुम्हें लिट कर दिया अब तुम मुझे कुछ करो. तो मेरे ख्याल में जितने बड़े आपने देखे, जितने बड़े मैं भी आज जो कुछ भी हूँ, वो मेरे साथ भी बहुत सारे लोगों की सपोर्ट, बहुत सारे लोगों का अल्लाह का फजल के बाद बहुत सारे लोगों की सपोर्ट थी, जिसकी वजह से आज मैं और आप इतने मजे से, इतने पॉजिटिवली अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर कर रहे हैं. तो ये वो बात है जो हम अपने बच्चों में भी छोड़ना चाहते हैं कि लेगेसी हमारी ये है हम सब की, कि वो लोग जो आपके जब आप कुछ नहीं होते और आपके साथ खड़े होते हैं और आपको सेल्फलेसली सिखाते हैं, उनके उनको जिंदगी में धोखा देना या उनके डिसरिस्पेक्टफुल होना ये एक सिन है, मेरे नजदीक ये एक सिन है. आप बिल्कुल, आपने लोग जब आप जबरदस्त बात की और आपके साथ खड़े हैं, आपको इज्जत दे रहे हैं, आपको सिखा रहे हैं, उसी हाथ को काटना आई थिंक ये बहुत बड़ा सिन है. तो ये एक बहुत अच्छा मैसेज है जो शारून आपने दिया है बच्चों को कि प्लीज जो आपके बड़े हैं कड़वी बातें भी करते हैं तो वो शायद उसके पीछे उस वक्त आपको समझना है मसलियत होगी कि वो आपको ऐसे क्यों सिखा रहे हैं. बिल्कुल. अच्छा सॉरी, मैं दो चार अपने टीचर्स का नाम लेना भूल गई. आई फेल्ट की बहुत जरूरी है उनका नाम लेना. मुझे ओ लेवल्स में मेरी मैम इरम थी टॉट अस इंग्लिश एंड देन मैम निकित हु टॉट अस हिस्ट्री. देयर टू पीपल जिन्होंने मुझ पर बहुत मेहनत की, सारे बच्चों पर बहुत मेहनत की. मैम इरम वर्क वेरी हार्ड ऑन शेपिंग इंप्रूविंग आवर इंग्लिश एंड मैम निकित ने हमें वो मुझे वो स्किल सिखाई जो कि मेरी अभी तक काम आती है कि एक तो क्वेश्चंस को अच्छी तरह अंडरस्टैंड कैसे करो एंड यू नो हाउ टू पुट अ डिफरेंट स्पिन ऑन एवरीथिंग. तो उससे जो क्रिएटिविटी वाला स्पार्क है वो आया. एंड देन इन माय कॉलेज देयर फ्यू टीचर्स मैम साइमा सर असर एंड सर अल्ताफुर रहमान एंड मैम फातिमा किरण हु ऑलवेज सपोर्टेड मी एंड एनकरेज्ड मी एंड गिवन मी द बेस्ट ऑफ एडवाइस इन बिजनेस रिगार्डिंग बिजनेस एंड पर्सनल ग्रोथ. सो आई जस्ट फेल्ट दैट आई हैड टू टेक दोस मी. Absolutely. आपको कोई और भी लोग याद आए? Our platform is all about helping people understand that we are what we are, Allah की फजल के बाद, उन सब की मेहनत से, उन सब की वजह से. और अगर उन्होंने हमारे साथ इतनी अच्छा बर्ताव नहीं किया होता, हम पॉजिटिव ना होते, हम शायद सक्सेसफुल होते, हम इतने अंदर से जो हमारे अंदर सुकून है वो ना होता, हम इतने अंदर से जो पॉजिटिव को पॉजिटिविटी को स्प्रेड करने में मैं, आप और हमारे मेरे जितने भी गेस्ट आए हैं, उन्होंने जितना जर्नी अभी तक लिया है, इसीलिए इस प्रोग्राम का नाम जर्नी ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन है. बिकॉज ऑल ऑफ अस थ्रू आर एक्सपीरियंसेस, थ्रू आर प्रॉब्लम्स, थ्रू आर सक्सेसेस, हमने सब ने सीखा है. और हमारे साथ, हम सब लोगों के साथ भी बैड टाइम्स आए, हमने भी डार्क पैचेस देखे अपनी ज़िंदगी में, लेकिन हमने कम नहीं किया उनको, सिर्फ इन लोगों की सपोर्ट की वजह से जो अल्लाह ने हमें फरिश्ते दुनिया में दिए हैं, वो उनकी सपोर्ट की वजह से. आई थिंक यहाँ पे मैं ये जरूर कहूँगी कि फैमिली जरूर सपोर्ट किया करें. इफ यू सी कि कोई फैमिली मेम्बर एक डिफिकल्ट टाइम से गुजर रहा है या नहीं भी गुजरा बट ही नीड्स और शी नीड्स दैट सपोर्ट एंड एनकरेजमेंट, तो उसको वो जरूर दें. जिस तरह मुझे माई मदर, माई सिस्टर्स राबिया, समीन एंड माई ब्रदर साउथ, दे वर ऑलवेज देयर बिहाइंड माई बैक. एंड इसी तरह वी हैव ऑल ऑफ अस और फाइव ऑफ अस हैव ऑलवेज बीन देयर एट ईच अदर्स बैक. तो आई थिंक ये बहुत जरूरी है कि फैमिली जो है ना वो अंडरस्टैंड करे कि आपके डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन तो हो सकते हैं, लेकिन अगर किसी को आपके सपोर्ट की और बैकिंग की जरूरत है तो यू नीड टू बी देयर फॉर दैट. उस वक्त बंदे को सेल्फलेस हो जाना चाहिए, छोटी मोटी बातें भूल जानी चाहिए.
तो शाहरुख, आपने माशाल्लाह सक्सेसेस बहुत एंजॉय किए हैं, कोई ऐसा फेलियर कभी आपकी जिंदगी में जिसने आपको शेप अप किया हो या आपको कुछ लेसन दिया हो या कुछ आपको मोटिवेशन दिए हो टू डू इट बेटर देन यू हैव डन? बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे बड़े सारे एक्सपीरियंसेस आते हैं. और मैं आपको बताती हूँ कि एट टाइम्स ये होता है कि आप जब कोई काम करने लग जाते हो तो आप उस फील्ड में बड़े कंफर्टेबल हो जाते हो और वो फिर आपकी नीच बन जाती है, आपका उस पर कमांड हो जाता है. True. और कभी कभी उसी चीज में अगर आपको कोई यू नो लाइक आपको कोई क्रिटिसिज्म मिले या आपको कोई ऐसी चीज मिले जो आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, तो यू गेट you know taken aback and you yeah you're absolutely discomforted shaken ke ye kaise hai, matlab I know this field and this is my field. Is tarah mere sath hua last year that one of the clients that I work with usne ek book demand ki mere se and I'm very comfortable with the language because wo auton ki traveling ke upar thi aur maine apne tarah se prepared the best piece, but somehow that client was dissatisfied and she said ki nahi tumne wo take dali hai jo main nahi chah rahi and I'm not happy with the work and I was very upset for a few minutes. I was like, what is this? I mean, this is so wrong, she cannot say that, mujhe pata hai maine kya kiya. And then I realized ki ek hi baat par do logon ke different angles, different perspectives ho sakte hain. And you know, like if I am servicing her, then I need to take her opinion and her viewpoint in consideration. And ठीक है, मैंने अपने हिसाब से शायद ये बेस्ट लिखा, लेकिन if she's not happy with that, then I need to accept that. तो वो चीज़ acceptance में अपने अंदर लेके आई कि नहीं, it's okay to make a mistake and it's okay to not get something right on the first go. हर चीज़ आपकी first attempt में ठीक नहीं हो सकती, and it's all right. So then I accepted my mistake and I said, okay, fine, आप मुझे समझाओ, आप कैसे चाह रहे हो, and then together we work on it and it's ठीक हो गया. And इसी तरह एक दफा और ऐसा हुआ था कि I was working for the company called Lexicon और मुझे कुछ हमें magnets के ऊपर short descriptions लिखनी थी और मैंने क्या किया, मैंने गलत links को follow करके गलत magnets के ऊपर लिख दिया and 40 descriptions मुझे rewrite करनी पड़ी और वो जो burden था मेरे ऊपर that was huge and then at that time I realized कि कितना important होता है कि आपने बात की है कि कोई बात नहीं, अगर आपसे कभी ओवरसाइट्स कुछ हमारे हम सबसे होती हैं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात जो आपने की है कि अगर गलती हुई है उसको तस्लीम करें और उसको करेक्ट करें. बिल्कुल, इससे ज्यादा बड़ा लेसन हमें गलतियां सिखाई नहीं सकती. और एक जगह फ्यू डेज बैक मैंने पढ़ा था कि इट इज नॉट आवर सक्सेसेस दैट डिफाइन इट, इट इज द फेलियर्स दैट शेप अस. तो सक्सेसेस हमें शायद नहीं इतना कर सकती, लेकिन फेलियर हमें कुछ सिखा जाता है लेसन. तो मेरे ख्याल में फेलियर्स के बारे में भी ये जो टैबू है कि फेल एक दो अटेम्प्ट्स में अगर आप फेल हो गए तो शायद आप फेलियर हैं, आई थिंक हमारे पेरेंट्स, हमारे बड़े और हमारी सोसाइटी में इस चीज के ऊपर ये जो जनरलाइज एक कॉन्सेप्ट है इसके ऊपर भी बात होनी चाहिए कि ये जरूरी नहीं है. एक दो अटेम्प्ट्स, एक दो गलतियां, हम करोड़ों गलतियां करते हैं, अल्लाह हमें रोज माफ करता है, रोज बेहतरीन खाना देता है, बेहतरीन चीजें देता है. तो ये यहाँ पे मैं इफ यू अलाउ मैं एक बुक मेंशन करना चाहूंगी, यू स्क्वेयर्ड, इट्स बाय प्राइस प्रिचर्ड, इट्स अ ब्यूटीफुल बुक. और जिसमें वो बात करते हैं कि इंसान के अंदर इतना पोटेंशियल है कि यू नो he can get the best of everything and hum to success ki baat karte hain gradual steps, but you can take quantum leaps towards the kind of success you desire. Absolutely. So uske liye bahut zaruri hai ki you become open to the idea of failing and making mistakes. Absolutely. Because unless and until aap you know failures, you won't go through the failures, you won't learn kya ki weaknesses kya hain, aap kya galat kar rahe hain, and you won't improve on that. And iski taraf attitude bada positive rakhna chahiye because failures at times to pain produce karte hain. Agar aap pain ko harness karo positively, it can take you places. So instead of seeing ke maine kya gawaya ya oho mere sath ye kyun ho gaya, socho ke okay ye ho gaya, ye kyun hua, isko main theek kaise kar sakta hu, and aaj ke moment ko main positively seize kaise kar sakta hu. Bilkul bilkul, bahut zabardast baat ki hai शाहरुन, आपसे बातें करने का जो है वो हम करते रहेंगे और आपसे सीखने को बहुत कुछ मिल रहा है, बहुत जबरदस्त है. अब तो लेकिन प्रोग्राम का टाइम अनफॉर्चुनेटली, तो मैं सिर्फ आपसे जाते वक्त
एक बात करूंगी, एक तो ये हमें बता दें आपकी बकेट लिस्ट में अभी भी और क्या है। माशाल्लाह यू हैव लिव्ड अ वंडरफुल लाइफ, अल्लाह आपके लिए और भी आसानी और सक्सेस से भरी लाइफ आगे लाए। आपकी बकेट लिस्ट में आप क्या है, और हमारे यंगस्टर्स जो आप यंग सभी लोग जो हमें देख रहे हैं उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? मेरी बकेट लिस्ट में है कि एक तो आई रियली वांट टू गो फॉर हज और उमरा विद माय सन एंड माय फैमिली, इंशाल्लाह अम्मी के साथ, बेटे के साथ, भाई बहन के साथ, और उसके अलावा आई वांट कि माय सन एंड आई शुड हैव अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंसेस एंड एडवेंचर। तो हमारे बहुत ख्वाहिशें हैं स्कूबा डाइविंग की और पैराग्लाइडिंग की, एडवेंचरस माँ बेटा, तो ये चीज है। एंड देन आई वांट टू वर्क टुवर्ड्स माय सन्स एंटरप्रेन्योरशिप बिकॉज़ उसके पास बहुत अच्छे आइडियाज हैं। मामा थोड़ा टाइम की कमी की वजह से अभी उसका डेवलप नहीं कर पाती, तो आई वांट टू स्टार्ट वर्किंग ऑन दैट। एंड देन फॉर माय सेल्फ आई जस्ट वांट टू यू नो लाइक आई बेसिकली लिव लाइफ वन डे एट अ टाइम। एंड आई वांट के मेरी बकेट लिस्ट में यही है कि हर दिन को भरपूर तरीके से जियो एंड ये देखो कि आप लोगों को रोज कैसे फैसिलिटेट कर सकते हो। One person that you can make smile, one person that you can help grow. So these are the things, and मैं बहुत ज़्यादा आगे का नहीं सोचती, because I think that becomes a little overwhelming for me. बिल्कुल, बहुत जबरदस्त बात की आपने, बहुत अच्छा मैसेज दिया शारून आपने कि live in the moment, make memories out of those moments, memories that you can cherish. And if you can, you know, bring smile on one person's face every day through the good work or kind words. अभी ओपरा का एक प्रोग्राम देखी थी, उनमें खातून ने कहा कि मैं उनका छोटा सा वाक्य आपसे शेयर करती हूँ। इंडोनेशिया वो गई और वहाँ लैंग्वेज नहीं आती थी, फार फ्लंग एरिया में। तो शी वाज गोइंग थ्रू अ क्राइसिस, उसने कहा कि वहाँ लोगों की लैंग्वेज मुझे नहीं आती थी, लेकिन मैं शाम को वॉक करती थी तो मुझे बुखार और बहुत बीमार होगी, तो मैं वहाँ वॉक करने ना जा सकी। तो एक खातून जो रोज मुझे सलाम करती थी, जिसको मेरी लैंग्वेज नहीं आती, मैंने भी सलाम है, बिल्कुल, तो वो आई और उन्होंने मुझे खाना दिया और सारा मेरा केयर किया, और उसको मुझे आज भी उसका नाम नहीं आता। उन्होंने प्रोग्राम में कहा कि मुझे आज भी उसका नाम नहीं आता, मुझे इस्लाम का जो इमेज है वो उनके काइंडनेस से मुझे आता है, कि मेरे नजदीक इस्लाम की इमेज वो है। तो ये देखे कि, और उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए इतने पावरफुल, उन्होंने कहा कि गॉड वर्क्स थ्रू काइंडनेस। मेरे लिए दुनिया जो भी इस्लाम के बारे में कहती है, मेरे लिए इस्लाम का इमेज वो है कि एक औरत जो मुझे जानती नहीं थी, जिसको मेरी जुबान नहीं आती, सिर्फ उसने मुझे वहाँ वॉक करते हुए नहीं देखा शी, और उसने ये भी जिक्र किया कि उसने सब घरों में जाके नॉक किया कि ये खातून यहाँ पे कहाँ रहती है। उसने मुझे ढूंढा, उसको ये नहीं पता था कि मैं कहाँ रहती हूँ। तो ये एक बहुत, आपका मैसेज बहुत जबरदस्त है शारून, थैंक यू सो मच। अल्लाह आपके लिए, आप इतनी माशाल्लाह पॉजिटिव लाइफ है और आपके अंदर इतनी माशाल्लाह एनर्जी है, पॉजिटिविटी, पॉजिटिव वाइब्स आप स्प्रेड करती हैं। अल्लाह मियां आपके हर काम में आसानी दे, और अल्लाह आपके जो सक्सेस और पॉजिटिविटी का सफ़र है उसको बहुत आगे लेके जाए, ये हमारी दुआ है। और मेरा एक छोटा सा मैसेज तमाम लोगों के लिए जो हमें देख रहे हैं, मैं अभी एक कोट पढ़ रही थी बड़ी ज़बरदस्त, मुझे लगा कि बहुत एप्ट है हमारी सारी कॉन्वर्सेशन को वाइंड अप करने के लिए। वो कहते हैं कि द मून स्टेज ब्राइट व्हेन इट डज नॉट अवॉइड द नाइट। सो द मून स्टेज ब्राइट व्हेन इट डज नॉट अवॉइड द नाइट। सो हम सभी लोग, हमारी सारी जो गुफ्तगु है उसका मकसद ये, स्टे पॉजिटिव, दूसरों को हेल्प करना सीखें, बी काइंड। इसी मैसेज के साथ आज के प्रोग्राम्स के लिए हम इजाजत में चाहती हूँ। इंशाल्लाह फिर एक जबरदस्त किसी और इंस्पायरिंग स्टोरी के साथ जरूर आप सबसे मुलाकात होगी। थैंक यू शारून, गॉड ब्लेस यू, खुदा हाफिज़। थैंक यू सो मच, इट वाज लवली, लवली, थैंक यू, बाय बाय।